गाइस, वेलकम टू सरमाटेक चैनल। और आज मैं अपने चैनल पे सबसे पहला अनबॉक्सिंग वीडियो अपलोड करने जा रहा हूँ और ये मेरा कॉस्टलीस्ट अनबॉक्सिंग आज तक का है। सो चलिए अनबॉक्स करते हैं। मैंने स्नैपडील से ऑर्डर किया है कैसियो एडिफिक वॉच, जो मुझे 14,000 एक्सप्रोक्सिमेटली पड़ा। पैकिंग कुछ क्वालिटी कुछ अच्छी नहीं है, पर अंदर देखते हैं क्या है। सो कट करके चेक करते हैं। काफ़ी अच्छे से टेपिंग की गई है। सो ये देख सकते हैं, ये रहा कैसियो एडिफिक का ये वॉच। हम निकाल लेते हैं बाहर। तो काफ़ी अच्छी पैकिंग की गई है। अंदर से बाहर से कुछ पड़ती है, पर अंदर से काफ़ी अच्छी देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा बॉक्स है इसका। इसको बाहर निकाल दो। कैसियो एडिफिक गुड। सो इसको हम निकालते हैं। सो ये रही वॉच, इसको हम रखते हैं साइड में। तो कुछ इसके साथ ये कैसियो एडिफिक जापानीज कंपनी है, तो ये जापानीज लैंग्वेज में कुछ लिखा है इसमें, ये कर सकता हूँ। इसको साइड में रखता हूँ। ये रहा कुछ इंस्ट्रक्शंस, कैसे से क्या यूज़ किया जाता है। काफ़ी बड़ा पेज है, फुल नहीं आ पाया हाँ, पर इतना आता है। इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं अगला आइटम। सो ये है वारंटी कार्ड, 2 years वारंटी, अपने से यहाँ पर पढ़ सकते हैं। सो अगर आपको ये ऑर्डर करना है, आपको अगर चाहिए 14,000 मुझे एक्सप्रोक्सिमेटली कर पड़ा है, तो अगर आपको ये ऑर्डर करना है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। सो वॉच काफ़ी अच्छी है, बाहर से देखते हैं। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, वो भी प्लास्टिक, यहाँ पर पूरा प्लास्टिक रैप किया हुआ है। सो काफ़ी अच्छी वॉच है और आज मेरी पहली अनबॉक्सिंग है और माई कॉस्टलीस्ट अनबॉक्सिंग है। तो प्रोडक्ट तो काफ़ी अच्छा है, पूरा प्लास्टिक यहाँ पर रैप कर रखा है। हाँ, बट ये मेरे लिए नहीं है, मैंने किसी और के लिए ऑर्डर किया। सो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। सो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, शेयर कीजिए इस वीडियो को। थैंक यू फॉर वॉचिंग।